हाय गाइस, मैं हूँ आपका दोस्त नेहाल और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। गाइस, हम लोग आज जा रहे हैं दुबई और दुबई जा रहे हैं हम लोग बाइक बाइक पे राइड करके। मेरा एक ऑफिस का लड़का है जो बाइक चलाता है, तो आज मैं सोच रहा हूँ कि बाइक पे चला जाए। और दूसरा चीज़, मेरे को थोड़ा सा दुबई में काम भी है, तो मैं सोचा उसके साथ जाऊँ तो थोड़ा सा बाइक का एक्सपीरियंस भी हो जाएगा। और दुबई में बाइक पे राइड करना एक अलग ही एक्सपीरियंस होता है। तो आप भी इंजॉय करिए, देखिए कैसा मज़ा आता है और कैसा व्यू है और रोड वगैरह कैसा है।
भाई साहब सही में इतना गर्मी है। मैं अभी भी जाके आया दुबई। आपका आपने वीडियो में देखा होगा कितना मज़ा आया। कसम से इतना गर्मी है, लेकिन इतना है जितना गर्मी का प्रॉब्लम हुआ उतना ही राइडिंग में मज़ा आ गया कसम से। अभी मैं पहले साइड में खड़ा रह जाता हूँ कहीं पे। तो आपने वीडियो में देखा होगा कैसे दुबई के हाईवे में साइड में गाड़ियाँ कितनी हाई स्पीड से जा रही है। सही में इतना डर लगता है, बाजू में से जो गाड़ियाँ निकलती इतनी हाई स्पीड होती है, साला ऐसा लगता है कि अभी वो उड़ा देगा अपने को। गाइस इतना ज़बरदस्त मज़ा आया। तो गाइस आपको मेरा ये वीडियो कितना अच्छा लगा और सही में अच्छा लगा कि नहीं लगा, ज़रा कमेंट बॉक्स में आप मैसेज थोड़ा सा डाल दीजिए, जिससे मुझे पता चले कि मुझे इस टाइप के दूसरे वीडियो बनाना चाहिए कि नहीं चाहिए। और गाइस आपको अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना मत भूलिए। गाइस ज़्यादातर मैंने देखा है कि मैंने जो यूट्यूब का जो सेटिंग होता है उसमें मैंने देखा है कि ज़्यादातर जो वीडियो वॉच होता है उसमें सब्सक्राइबर कम होते हैं और अनसब्सक्राइबर ज़्यादा होते हैं। 60% सब्सक्राइबर नहीं होते, 40% सब्सक्राइबर होते हैं और बिना सब्सक्राइब किया हुआ 60% होता है। तो उससे कितना लॉस होता है आप देखो। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कीजिए।